फ्रेंड्स, हमारे चैनल डेली हेल्थ टिप्स पे आपका स्वागत है। अगर आपको लगे कि ये वीडियो आपके लिए यूज़फुल है तो आप इस वीडियो को लाइक करना और साथ ही इसे अपने सोशल मीडिया पर भी ज़रूर शेयर करना। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम जानने वाले हैं कान का बजना या फिर कान में सीटी, घंटी, सनसनाहट की आवाज़ आने के कारण, लक्षण और साथ ही फ्रेंड्स कुछ आसान से होम रेमेडीज़ के बारे में। जी हाँ फ्रेंड्स, क्या आपके कानों में बगैर किसी वजह के कोई आवाज़ गूंजती है? मतलब कि फ्रेंड्स, क्या आपको फ़ोन पर बात करते टाइम पे सुनाई ना देता हो, मतलब कि साफ से सुनाई ना देता हो, या फिर अचानक आपके कानों में सीटी की आवाज़ सुनाई देती है? ऐसे में फ्रेंड्स, अगर आपका जवाब हाँ में है तो आप सावधान हो जाइए, क्योंकि फ्रेंड्स ये कोई कॉमन प्रॉब्लम नहीं है, बल्कि फ्रेंड्स ये टिनिटस नामक बीमारी हो सकती है। जी हाँ, टिनिटस एक ऐसी बीमारी है फ्रेंड्स जिनमें कानों के अंदर बिना वजह के घंटी, सीटी, सनसनाहट, झिंगुर जैसी या फिर अन्य कोई आवाज़ गूंजती रहती हैं। और तो फ्रेंड्स, कुछ लोगों को ये आवाज़ें एक कान में ही सुनाई देती हैं, तो कुछ लोगों को दोनों कानों में सुनाई देती हैं। लेकिन फ्रेंड्स, आपको बता दें कि इन आवाज़ों को हल्के में ना लें, क्योंकि फ्रेंड्स इन आवाज़ों को अनदेखा करके आप कई तरह के दूसरी बीमारियों को न्योता दे रहे हैं। जी हाँ फ्रेंड्स, ये आवाज़ रोगी के दिमाग व स्वभाव को चिड़चिड़ा बना देती है। जी हाँ फ्रेंड्स, इससे रोगी के सुनने की क्षमता में भी कमजोरी हो जाती है। इसके अलावा फ्रेंड्स, नींद का ना आना, थकान, डिप्रेशन जैसे साइड इफेक्ट्स भी हो सकते हैं। जी हाँ, तो आइए सबसे पहले जान लेते हैं ऐसे कारण और लक्षण जिनसे टिनिटस हो सकता है। साथ ही आपको बता रहे हैं इससे बचने के कुछ उपायों के बारे में। चलिए फ्रेंड्स, सबसे पहले जान लेते हैं कान में आवाज़ आने के कारण, यानी कि इसके कॉजेज क्या होते हैं। फ्रेंड्स, कान के अंदर पानी चले जाने से, किसी भी चीज़ को कान में डालने से, कान के अंदर की किसी कोशिका यानी कि सेल्स खराब हो जाने या फिर उसे नुकसान पहुंचने से भी आपको इस तरह की आवाज़ें आती हैं। इसके अलावा कानों के अंदर बालों के होने से, बहरेपन के वजह से, तेज़ आवाज़ में गाने या फिर अन्य आवाज़ सुनने से, कान में मैल जमने से, सिर में किसी रोग के होने से, इसके अलावा फ्रेंड्स सर्दी, जुकाम, सिर दर्द या फिर माइग्रेन में भी ये प्रॉब्लम आपको हो सकती है। तो दोस्तों, अब आपने जान लिए हैं इसके कारण क्या है। चलिए अब जान लेते हैं कान बजने के लक्षण, यानी कि इसके सिम्टम्स क्या होते हैं। जी हाँ फ्रेंड्स, कान में घंटी बजना, भिनभिनाहट महसूस होना, कान में कुछ कुछ खटखटाना, फुफकाने जैसी आवाज़ आना, सीटी की आवाज़ सुनाई देना, कान के अंदर शोर होना, बाहर की आवाज़ कम सुनाई देना, ये लक्षण हैं। इसके साथ ही फ्रेंड्स, आपके कान में झनझनाहट व हवा जैसी तेज ध्वनि होना भी इस समस्या में महसूस होता है। इसके साथ ही आवाज़ की तीव्रता कभी तेज तो कभी धीमी हो जाती है। और फ्रेंड्स, रात को सोने से पहले जब कोई बाहरी शोर सुनाई नहीं देता हो तब टिनिटस की समस्या ज़्यादा होने लगती है। और फ्रेंड्स, ये प्रॉब्लम कई बार अपने आप होती हैं तो कई बार ठीक भी हो जाती हैं, जबकि फ्रेंड्स ये लगातार भी बनी रह सकती हैं। जी हाँ, इसके अलावा फ्रेंड्स, गंभीर मामलों में कानों में बजने वाला शोर इतना ज़्यादा तेज़ होता है, यानी कि हाई होता है, कि ये रोज़ की गतिविधियाँ यानी कि डेली एक्टिविटीज़ में बाधा भी उत्पन्न करने लगता है। तो फ्रेंड्स, अब आपने जान लिए हैं कान बजने के लक्षण, यानी कि इसके सिम्टम्स क्या है। चलिए अब जान लेते हैं इससे छुटकारा पाने के लिए कुछ आसान से होम रेमेडीज़ के बारे में। सब्सक्राइब करें डेली हेल्थ टिप्स को, ये बिल्कुल फ्री है, और साथ ही बेल आइकन को भी प्रेस कर दें ताकि आप देख सकें हमारा वीडियो सबसे पहले। सबसे पहला उपाय है फ्रेंड्स अदरक। जी हाँ, अदरक अपने दर्द निवारक और साथ ही कई सारे औषधि गुणों के लिए जाना जाता है। यह हमारे शरीर में खून का बहाव सही रखता है और साथ ही फ्रेंड्स फ्री रेडिकल से भी बचाता है। साथ ही फ्रेंड्स, इसका दर्द निवारक गुण टिनिटस की वजह से होने वाले कान दर्द में आपको काफ़ी ज़्यादा आराम दिलाता है। इसके लिए फ्रेंड्स, आधा चम्मच कटा हुआ अदरक 1 कप पानी में 10 मिनट तक बॉईल कीजिए और इसे छानकर इसमें 1 चम्मच हनी मतलब कि शहद को मिक्स करके इसे पी लीजिए। इससे आपको काफ़ी ज़्यादा आराम होता है। फ्रेंड्स, आप चाहे तो कच्चे अदरक का टुकड़ा यानी कि जिंजर पीस चबाएंगे तो भी इससे कान पर दबाव पड़ता है और सटीक टिनिटस में आपको आराम होता है। इसीलिए आप चाहे तो कच्चे अदरक का सेवन भी कर सकते हैं। दोस्तों, नेक्स्ट वाले उपाय में आप सौंठ का चूर्ण यानी कि फ्रेंड पिसा हुआ सूखी अदरक का पाउडर, सौंफ, गुड़ और साथ ही देसी घी, इन सभी चारों चीज़ों को आप अच्छे से एक साथ मिक्स कर लीजिए। अब आप इसे कढ़ाई यानी कि पैन में डालकर गर्म कीजिए, फिर किसी बर्तन में बंद करके रख दीजिए। और फ्रेंड्स, रोज़ाना सुबह और साथ ही शाम को 2 से 3 चम्मच इसका सेवन करें तो
कान में साए साए की आवाज यानी कि अजीब तरह की आवाजें आना बिल्कुल बंद हो जाएगी। दोस्तों नेक्स्ट वाले उपाय में आप 210 ग्राम मूली के पत्तों को लीजिए और इन्हें 55 ग्राम सरसों के तेल यानी कि मस्टर्ड ऑयल में डालकर इसे पकाइए। फिर किसी डिब्बे या फिर बर्तन में इसको भर लीजिए। और फ्रेंड्स अब आप रोजाना सुबह और सती शाम दोनों समय 2-2 बूंदे यानी कि 2-2 ड्रॉप्स इस मिश्रण के अपने कान में डालिए। फ्रेंड्स इस घरेलू नुस्खे से आपको काफी ज्यादा फायदा होता है और टिनिटस की बीमारी से आपको छुटकारा मिल जाएगा। दोस्तों ठंडे मौसम में अक्सर हमारे कान में टिनिटस की समस्या हो जाती है। ऐसे में लहसुन यानी कि गार्लिक का उपयोग करने से खून का संचार बढ़ता है और साथ ही फ्रेंड्स इसके एंटीबैक्टीरियल प्रॉपर्टीज टिनिटस की समस्या से आपको निजात दिलाते हैं। ऐसे में फ्रेंड्स तिल के तेल में 2 लहसुन की कलियों को कुचलकर डालिए और इसे धीमी आंच पर थोड़ी देर तक गर्म कीजिए। उसके बाद फ्रेंड्स जब ये तेल ठंडा हो जाए तो आप इसकी 2 से 3 बूंदों को अपने कान में डाल दीजिए। फ्रेंड्स रोज रात को सोने से पहले आप इसका प्रयोग जरूर कीजिए। इससे आपको टिनिटस की प्रॉब्लम से हमेशा के लिए छुटकारा मिल जाएगा। दोस्तों नेक्स्ट वाले उपाय में आप एप्पल साइडर विनेगर का इस्तेमाल कीजिए। जी हाँ, एप्पल साइडर विनेगर में एंटी फंगल और साथ ही फ्रेंड्स दर्द निवारक गुण यानी कि पेन रिलीफ प्रॉपर्टीज होते हैं। इसका इस्तेमाल संक्रमण में होने वाले टिनिटस के उपचार में भी किया जाता है और फ्रेंड्स ये हमारे शरीर में अल्कलाइन लेवल को नियंत्रित रखता है। इसके लिए फ्रेंड्स आप 1 गिलास पानी में 2 चम्मच एप्पल साइडर विनेगर और साथ ही 1 चम्मच शहद यानी कि हनी को एक साथ मिक्स कीजिए और रोजाना दिन में 2 बार इसका सेवन कीजिए। दोस्तों जब तक कि आपको टिनिटस की बीमारी से छुटकारा ना मिले तब तक आप इस मिश्रण का सेवन रोजाना कीजिए। दोस्तों तुलसी का इस्तेमाल कीजिए। जी हाँ, टिनिटस के उपचार के लिए तुलसी एक रामबाण औषधि है। जी हाँ फ्रेंड्स, इसके अंदर मौजूद एंटीबैक्टीरियल प्रॉपर्टीज हमारे कान में टिनिटस के लिए उत्तरदायी बैक्टीरिया को मारने में काफी ज्यादा मदद करते हैं। इसके लिए फ्रेंड्स आप एक ब्लेंडर में तुलसी की पत्तियों को लेकर पीस लीजिए और फिर इसे पतले कपड़े से छानकर इसका रस निकाल लीजिए और फिर फ्रेंड्स आप इस रस को हल्का सा गर्म कर लीजिए और फ्रेंड्स आप इसकी 2 से 3 बूंदे अपने कान में डाल दीजिए। फ्रेंड्स आप दिन में 2 बार ऐसा ज़रूर कीजिए। जी हाँ, इससे आपको टिनिटस की प्रॉब्लम से हमेशा के लिए छुटकारा मिल जाएगा। दोस्तों अब मैं आपको कुछ प्रिकॉशंस बताऊंगी। जी हाँ, कान को समय समय पर साफ करते रहिए। अगर आपके कान में काफ़ी ज़्यादा मोम यानी कि ईयरवैक्स जम गया हो तो इसे निकालना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है और फ्रेंड्स इस बात का ध्यान ज़रूर रखिए कि इसके लिए सुरक्षित साधनों का ही प्रयोग कीजिए। और फ्रेंड्स अत्यधिक शोर वाले स्थान से दूरी बनाए रखिए। आप चाहे तो कानों को ढकने के लिए मास्क का प्रयोग भी कर सकते हैं जिससे कि फ्रेंड्स शोर शराबी से आप सुरक्षित रह सकें। इसके अलावा चाय कॉफ़ी आदि जिनमें कैफीन पाया जाता है उन चीज़ों का सेवन ना करें। इसके अलावा फ्रेंड्स स्मोकिंग करना भी बंद कर दीजिए। शराब आदि के सेवन से भी बचें और फ्रेंड्स आप पूरी नींद लीजिए। कम नींद लेने से भी आपकी प्रॉब्लम और भी ज़्यादा बढ़ सकती हैं। इसीलिए फ्रेंड्स आप भरपूर नींद लीजिए और अपने कान में रुई डालकर रखिए। इसके अलावा फ्रेंड्स आप सॉल्ट इंटेक को कम कीजिए यानी कि नमक का इंटेक कम कीजिए। जी हाँ, सॉल्ट आपके शरीर के ब्लड सर्कुलेशन को कमज़ोर कर देता है जिसकी वजह से फ्रेंड्स ब्लड प्रेशर हाई हो जाता है जो टिनिटस को और भी ज़्यादा बदतर बना देता है। इसीलिए हाई सोडियम फूड्स को कम कर दीजिए और खाने में ज़्यादा नमक डालने से भी बचिए। तो फ्रेंड्स ये थे कान में सीटी घंटी सनसनाहट की आवाज़ आने के कारण लक्षण और साथ ही फ्रेंड्स कुछ इफेक्टिव होम रेमेडीज़ आप भी इन्हें ज़रूर ट्राई कीजिए और साथ ही टिनिटस की बीमारी से छुटकारा पाएँ। हमें वीडियो कैसी लगी हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं। साथ ही इस वीडियो को लाइक भी कर देना। थैंक्स फॉर वॉचिंग। बाय।